गेमिंग पीसी बनाने के लिए का पार्ट्स लगते वाला देखो। ये ग्राफिक कार्ड, नैनो वाईफाई, प्रोसेसर 8 जनरेशन, SSD 256 और पावर सप्लाई, फैन और स्पीकर, रैम, हार्ड डिस्क, कीबोर्ड, ट्रांसफार्मर और CPU, मदरबोर्ड 310 MSI 8 जनरेशन, पैनल, केबल, SATA केबल, CPU बॉडी, ATX कैबिनेट, अंदर से दिखाते हैं। ये सब केबल वेबल लगा हुआ है, उसको निकाल रहे हैं। देखो ये मदरबोर्ड, उसमें प्रोसेसर लगाएंगे। i3 8 जनरेशन प्रोसेसर, 300 मदरबोर्ड। देखो प्रोसेसर कैसे लगाते हैं। प्रोसेसर उसके ऊपर हीट सिंक और कवर निकालेंगे ऊपर का। ये गेमिंग पीसी है। देखो ये हीट सिंक लगा रहे हैं उसके ऊपर, प्रोसेसर ज़्यादा गर्म ना हो। ये फैन, इंटेल का ओरिजिनल फैन। ये रैम 8 GB रैम, गेमिंग रैम। ये गेमिंग पीसी बना रहे हैं। ये पावर सप्लाई हेवी वाला, पावर सप्लाई फिटिंग कर रहे हैं। ये स्क्रू टाइट। उसके बाद अभी मदरबोर्ड लगा नहीं हुआ है, अभी पावर सप्लाई का स्क्रू टाइट कर रहे हैं। ये मदरबोर्ड का स्क्रू टाइट हो रहा है। देखो इसमें 4 कोने में 4 स्क्रू लगाते हैं। गेमिंग पीसी बहुत सस्ता है। ये पावर केबल रीसेट और हार्ड डिस्क लाइट, पावर लाइट, और ये ग्राफिक कार्ड, विंडो इंस्टॉल करेंगे। विंडो 10 64 बिट। ये बन के रेडी, तैयार, कंप्लीट रेडी हो गया।